हाय फ्रेंड्स गुड इवनिंग। आज गुरुवार संध्यारे अनेक बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक आसी देश विदेश राज्यर अनेक खबर रही। तेबे आसंतु नजर पकाइबा आज संध्या समय आसीथिबा बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक कौन रही। तेबे नुआ करी आम चैनल को आसीथिले वीडियो को प्रथमे गोटे लाइक करंतु, या सहित चैनल को सब्सक्राइब करबा सहित ऑल बेल आइकन को प्रेस कर दियंतु एवं आपनकर सुंदर मतामत दियंतु। नंबर 1 आरंभ है जुक्त 2 आडमिशन। जुक्त 2 प्रथम वर्षर आडमिशन पर आरंभ होइछि प्रक्रिया। इच्छुक छात्र छात्री माने उच्च माध्यमिक शिक्षा निर्देशालय पक्षर जारी होइथिबा आडमिशन संक्रांतीय मार्गदर्शिका को पालन करने पड़िबो। आडमिशन पर केवल साम्स पोर्टाल रे ऑनलाइन द्वारा आवेदन ग्रहण करा ए नै खूब शीघ्र विज्ञप्ति प्रकाश पाइबो। जेउ छात्र छात्री माने जुक्त 2 प्रथम वर्ष आडमिशन करबा पई इच्छुक थिबे सेमाने साम्स पोर्टाल रे ही निजर आवेदन पत्र दाखल करि परिबे। आवेदन समय रे कौनसी घरोई एजेंट किंबा एजेंसी को छात्र छात्री माने डॉक्यूमेंट न देवा को मार्गदर्शिका कुहा जाइछि। नंबर 2 जम्मू काश्मीर 370 धारा उच्छेद को पूरिला 2 वर्ष। जम्मू और काश्मीर को प्रदान करा जाइथिबा स्वतंत्र पाह्या मान्यता प्रत्याहार को पूरिछि 2 वर्ष। संसद में अनेक वाद प्रतिवाद पर हटिथिला 370 धारा गृहीत होइथिला जम्मू और काश्मीर पुनर्गठन बिल। तेबे गृहीत होइथिबा बिल जगो जम्मू और काश्मीर 2टी केंद्र शासित अंचल रे परिणत होइथिला। तेबे जम्मू और काश्मीर रे विधानसभा रहिथिबा बेले लद्दाख रे विधानसभा नथिला। आज को 2 वर्ष पूरी जम्मू काश्मीर 370 धारा उच्छेद को। नंबर 3 सुप्रीमकोर्ट को ऐतिहासिक टिप्पणी। कौन से अपराध रे जड़े आजीवन कारादंड भोगिले संपुक्त व्यक्ति को 14 वर्ष जेल दंड भोगीबार व्यवस्था रही। हेले राज्यपाल चाहिए ए अवधि को ह्रास करि पारिबे बोली एक विरल टिप्पणी देइचंती सुप्रीमकोर्ट। आजीवन कारादंड भोगुथिबा जड़े कैदीर दंड को ह्रास करने नहीं राज्य सरकार कौन क्षमता नहीं, किंतु संविधान धारा 361 रे रहिथिबा व्यवस्था अनुसार राज्यपाल चाहिए ए अवधि को कमाई पारिबे। ए नहीं सुप्रीमकोर्ट एक ऐतिहासिक टिप्पणी देइचंती। नंबर 4 मोदी सरकार बड़ घोषणा। कोरोना रे अनाथ होइथिबा पिलामानकु मिलिबो मागणा स्वास्थ्य बीमा। कोरोना रे अनाथ होइथिबा पिलामानकर स्वास्थ्य बीमा घोषणा करिसेंती मोदी सरकार। केंद्र मंत्री अनुराग ठाकुर एही सूचना देइचंती। केंद्र सरकार घोषणा अनुसार महामारी रे अनाथ होइथिबा 18 वर्ष बयस पर्यंत पिलामानकु 5 लाख टंका पर्यंत मागणा स्वास्थ्य बीमा प्रदान कराजिबो। प्रधानमंत्री नागरिक सहायता और जरूरीकालीन परिस्थिति रिलीफ पांठिरु एही बीमा प्रदान कराजिबो। केंद्र मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ए नै सूचना प्रदान करिसेंती। नंबर 5 खोलिला भितरकनिका। दीर्घ 3 मास बंद रहिबा परे आज खोलिला भितरकनिका जातीय उद्यान। कोरोना द्वितीय लहरी जगु मई 1 तारिख ठारू भितरकनिका बंद रहिथिला। राज्य सरकार अगस्ट मासर गाइडलाइन आसिबा परे भितरकनिका वन विभाग तरफरु भितरकनिका को खोलिबा को उद्यम करा जाइथिला। आज ठारू खोलिछि। तेबे पर्यटक माने केवल दिन बेला भितरकनिका बुली पारिबे। रात्रि रहणी पई पर्यटकों को अनुमति मिलिनी। तेबे परवर्ती समय रे रात्रि रहणी पई अनुमति दियाजिबो बोली कुहा जाइछि। नंबर 6 केन्द्रापड़ा पई पैसेंजर ट्रेन दाबी कले अनुभव महांती। केन्द्रापड़ा एमपी अनुभव महांती निज निर्वाचन मंडली केन्द्रापड़ा रे यात्रीवाही ट्रेन सेवा आरंभ करने को बुधवार दिन केंद्र सरकार को अनुरोध करिसेंती। लोकसभा रे प्रश्न उत्तर काल रे अनुभव महांती ए प्रसंग उठाइथिले। केन्द्रापड़ार जनसाधारण दीर्घ दिन होला केन्द्रापड़ा को यात्रीवाही ट्रेन चलाचल करने को दाबी करि आसुचंती। ए नै से बजेट रे मध्य केंद्र सरकार दृष्टि आकर्षण करथिले। केन्द्रापड़ा जिले में पैसेंजर ट्रेन चलाचल आरंभ हेले केन्द्रापड़ार विकास हेबा सहित उक्त अंचल लोक मैंने निजुक्ति सुजोग पाई परिबे बोली अनुभव कहिसंती। नंबर 7 सरिला मैट्रिक ऑफलाइन परीक्षा। 12 रो खाता देखा आरंभ। सरिला मैट्रिक रो ऑफलाइन परीक्षा आसंता 12 तारिख रु आरंभ हेबो खाता देखा। आसंता 12 तारिख रु 9टी मूल्यांकन केंद्र रे खाता देखा आरंभ करा जिवो। एहा परे 3 रु 4 दिन पर रिजल्ट बाहरिबो। ए नै बोर्ड सभापति रामाशेष हाजरा सूचना देइचंती। तेबे प्रश्नपत्र अदल बदल प्रसंग रे बोर्ड सभापति प्रतिक्रिया रखिचंती। से कहिचंती प्रश्नपत्र त्रुटि होइथिबा खबर सामना को आसी ए नहीं विभागीय तदंत चली। नंबर 8 एणिक ट्रैफिक पुलिस आपण को कार को आउ अटकाई पारिबे नहीं, चेकिंग करि पारिबे नहीं। मुंबईवासी मानक पई बड़ आश्वस्तिकर खबर आसीचे। वर्तमान ट्रैफिक पुलिस आपणकर कार को आउ अटकाई हैरान करि पारिबे नहीं किंबा आपणकर गाड़ीर कागज पत्र जांच करि पारिबे नहीं। कमिशनरेट पुलिस पक्षरु ए बाबद एक सर्कुलर जारी होइचे।
सर्कुलर कुहଯାଇଛି जे ट्राफिक पुलिस गाड़ीटी जांच करें ना, विशेषकर जो चेक अवरोध होइछि सेमाने केवल ट्राफिक मॉनिटरिंग उपरे नजर रखिबे एवं फोकस करेंगे ट्राफिक कटकणा ठीक भाव में लोक मैंने पालुंट कि नहीं। जदि से ट्राफिक बेगर कौन परिवर्तन न करती तेबे सेमानक गाड़ी को अटकाई पारिबे। नंबर 9 हाईकोर्ट शुणाणी सीधा प्रसारण को नहीं जारी रही बार एसोसिएशन प्रतिवाद। हाईकोर्ट शुणाणी सीधा प्रसारण को नहीं जारी रही बार एसोसिएशन प्रतिवाद। गत 2 तारिख दिन 2टारू विचारपति कोर्ट कार्य जोग न देवाक हाईकोर्टर बार एसोसिएशन साधारण संपादक परिषद में बैठक में निष्पत्ति होईछि। आगामी 9 तारिख पर्यंत यह बलवत्तर रखापी आईनजीवी मैंने निष्पत्ति नहीं। तेबे गतकाली बार एसोसिएशन पक्षर एक साधारण परिषद बैठक बसीथिला। तेबे ए बाबद मुख्य विचारपति एवं अन्य विचारपति सहित आलोचना कराजिबो बोली कमिटी निष्पत्ति नहीं। नंबर 10 आज खोलिला समस्त सिनेमा हॉल। कोरोना कटकणा दीर्घ दिन धरी बंद रही सिनेमा हॉल गुड़िक आज खोली। भुवनेश्वर आज समस्त सिनेमा हॉल गुड़िक खोली। कटकणा भितर चलिबो आज 4टी शो। नुआ रिलीज होइतिबा अमेरिकार सुपर हीरो फिल्म मध्य चलिबो। 50% दर्शक मानकु नै सिनेमा हॉल चालुची। सेपटे समस्त कटकणा को मानिबाकू दर्शक मानकु अपील करा जाइछि। नंबर 11 आज राज्य में 1342 नुआ आक्रांत चिन्हट। राज्य में 29 जिलूर आज 1342 जन नूतन आक्रांत चिन्हट होती। यह सहित आज 68 जनकर जीवन जाइए। तेज आज खोर्धा जिलूर सर्वाधिक 477 जन आक्रांत चिन्हट होती। तेबे एबे राज्य में एक्टिव केस रही 13,516। नंबर 12 ओलंपिक रे इतिहास रचिला भारत। टोकियो रे इतिहास रचिछि भारतीय हॉकी टीम। 41 वर्ष पर भारत को ओलंपिक रे पदक मिली। जर्मनी सहित रोमांचक मुकाबिला रे ब्रोंज पदक हातेइछि भारत। टोकियो रे 5-4 गोल रे भारत विजय होइछि। तेबे यह पूर्वर भारतीय हॉकी टीम 1980 मसीह वासुदेवन भास्करଙ୍କ अधीन रे मस्को रे ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतिथिला। तेबे टोकियो रे ब्रोंज पदक जीतिबा परे भारतीय ओलंपिक पदक संख्या 12 को वृद्धि पाइछि। तेबे भारतीय हॉकी टीम रो ऐतिहासिक विजय पर चारिआडू छुटीछि शुभेच्छार सुओ। नंबर 13 ओलंपिक खेलाड़ी मानक मिला 1 कोटी टंकार पुरस्कार। भारतीय पुरुष हॉकी दल आज ब्रोंज पदक हासिल करिछि। यह पर पंजाब सरकार टीम इंडिया रे सामिल थिबा राज्यर हॉकी खेलाड़ी मानक पई 1 कोटी टंकार पुरस्कार राशि घोषणा करिसेंती। राज्य क्रीड़ा और युव व्यापार मंत्री राणा गुरमीत एने आज सूचना देइसेंती। सेहीपरि मध्य प्रदेश सरकार मध्य ओलंपिक टीम रे सामिल थिबा राज्यर खेलाड़ी मानक पई 1 कोटी टंकार नगद पुरस्कार घोषणा करिसेंती। नंबर 14 देश में बढ़ुची कोरोना आक्रांत संख्या। गत 24 घंटे देश में 40,000 अधिक आक्रांत चिन्हट होती। 500 अधिक मृत्युवरण करते। स्वास्थ्य मंत्रालय तथ्य अनुसार आज सकाळ 8टा सुधा रिपोर्ट अनुसार 24 घंटा मध्य 42,982 नूतन आक्रांत चिन्हट होती। यह सहित यही 24 घंटा मध्य 41,726 जन आक्रांत सुस्थ होती। तेबे एबे देश में सक्रिय अच्छा 4,11,076 जन आक्रांत। नंबर 15 डेल्टा वेरिएंट पर बूस्टर डोज देवाक मना कला विश्व स्वास्थ्य संगठन। विश्व में प्राय 132 देश में कोरोना भाइरस डेल्टा भूताणु माड़ी चली। किंतु टीकार बूस्टर डोज उपरे गुरुत्व देउचंती अधिकांश देश। हेले आगामी सेप्टेम्बर मास पर्यंत यह बंद रखा विश्व स्वास्थ्य संगठन कही। कारण बूस्टर डोज अपेक्षा विश्वर समस्त देश में मिनिमम 10% लोक मानक टीकाकरण करने जरूरी। नंबर 15 चीन रे बढ़िला कोरोनार डेल्टा भूताणु लोक मानकु घर न बाहरिबा को परामर्श। चीन रे कोरोनार डेल्टा भूताणु संक्रमण व्यापीबा परे कठोर पदक्षेप नहीं बेजिंग। तेज बुधवार दिन चीन रो झांगजियान सहर 19 जन आक्रांत चिन्हट हेबा परे सहर को सील कर दिया जाइछे। लोक मानकु घर बाहर को न बाहरिबा को कटकणा लागिछे। पर्यटक मानक मध्य सहर मध्य को न बाहरिबा को पर्यटक मानक उपरे कटकणा लागिछे। परवर्ती निर्देशनामा आसीबा पर्यंत सहर कई बाहर को बाहरी पारिबे नाही किंबा सहर भितर को कई आसी पारिबे नाही बोली कटकणा लागिछि।